यूं तो अजमेर का आना सागर टापू आपने बाहर से कई बार देखा होगा। 120 रुपए का टिकट लेके आप अंदर आ सकते हैं, जहां पे बेहद ही खूबसूरत नज़ारा है। बच्चों के खेलने के लिए यहाँ पे झूले हैं। इसके अलावा प्रॉपर तरीके से व्यवस्था है, खासकर बच्चों के लिए तो। और डमी डायनासोर भी यहाँ पे रखे हुए हैं जो तरह तरह की आवाज़ें भी करते हैं। हाँ हू चिंपैंजी भी देख सकते हैं, बच्चों को डराते हुए ये नजर आएगा। एलिफेंट है और बहुत सारी चीज़ें हैं, सजावटी सामान है, ड्रेसेस आप ले सकते हैं। कैंटीन वहाँ पे बनी हुई है। पेटी और कॉफ़ी मैंने वहाँ से ऑर्डर की, सो थी, ठीक ठाक थी। आप पी सकते हैं, खा सकते हैं। फोटोग्राफर की यहाँ पे व्यवस्था है, आप वीडियोग्राफी फोटोग्राफी कर सकते हैं। और बाहर से ये नज़ारा देखने में बहुत ही शानदार लगता है। अंदर भी आइए, आना सागर टापू अजमेर।